यदि इस दुनिया में खुश रहना है तो एक बात जान लो कि यहां आपके रोने से किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता। सुना है बहुत पढ़े लिखे हो गए हो, तुम कभी कभी वो भी पढ़ लिया करो जो हम कह नहीं पाते। जब जेब खाली हो फिर भी मैंने मना करते हुए नहीं देखा। मैंने पिता के जैसा कोई अमीर इंसान नहीं देखा। जब हम सुबह सोकर उठते हैं तो कोई थक कर भी कम पड़ जाता है, और वो है हमारे पिता। अपना दर्द सबको ना बताएं, क्योंकि सबके घर महरम नहीं होता, पर सबके घर में नमक जरूर होता है, और वो तैयार बैठे हैं आपको लगाने के लिए। जो लोग